क्या आपने कभी सोचा है कि जब हम अपनी उंगलियां चटकाते हैं तो क्रैक की आवाज क्यों आती है? क्या सच में हमारी हड्डियां टकराती है या फिर कुछ टूट रहा होता है? असल में हमारी हर उंगली के जोड़ के अंदर एक खास तरह का लिक्विड पाया जाता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहा जाता है। यह फ्लूइड हमारी हड्डियों को आपस में रगड़ा खाने से बचाता है। जब आप उंगली को अचानक खींचते हैं या मोड़ते हैं तो जोड़ के अंदर प्रेशर तेजी से बढ़ जाता है और तभी उस लिक्विड में छोटे छोटे गैस के बबल बनने स्टार्ट होते हैं। इन बबल के अचानक फूटने या बनने से क्रैक की आवाज सुनाई देती है। यानी आपकी हड्डियां नहीं टूट रही बल्कि आपके जॉइंट के अंदर एक टीन ब्लू एक्सप्लोशन हो रहा है। लेकिन ध्यान रखें, बार बार जोर से उंगलियां चटकाना जोड़े में इरिटेशन पैदा करता है।